छुआंक देहरे स्लीप एपनिया बा जोटा आमे कहू घुंगुड़ी मारिबा रोग आमे भाबुजे सेटा होची वयस्क रोग सेटा ठीक नुह छुआंक देहरे भी एटा देखई थाए स्पेशली जो छुआ मानकर टॉन्सिल बड़ थाए बा एडेनॉइड्स जो आमे कहू ग्लैंड बड़ थाए सेमानक क्षेत्र में ए सिम्पटम्स बेसी होई थाए से छुआ माने राति रे सोइला बेले तांकर निश्वास प्रश्वास नबारे साउंड हुए से माने घुंगुड़ी मारती तांकर ओबेसिटी बा मोटापा बढ़े एवं से माने दिन रे सब बेले ड्राउजी फील करती पाठ पढ़ारे कॉन्सेंट्रेट करि पारंतिनी एवं तांकु जदि देखा जाए से माने कंप्लेन करिवे जे तांकर बारंबार नाक बंद रोची ढोकिला बेले कष्ट होची तंटी पाख जाम लागुची एई सब सिम्पटम से माने कहि थांती तेणु छोट छुआंकर भी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बा घुंगुड़ी मारिबार रोग भी कॉमन तेणु जदि छुआंकर एई सब सिम्पटम्स रहुची जेमति मोटा अछंती बा घुंगुड़ी मारुछंती तेणु सेटा गोटे नॉर्मल न भाबिकी बरं डॉक्टर परामर्श अनुଯାयी रोगटी अच्छी कि नहीं जानिबाटा उचित।